इस सेट की वीडियो देखने के लिए हो जाएगी तैयार, ये कैसे रिपेयर हुआ है। तो दोस्तों, मेरा नाम है ओम प्रकाश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ओपीएल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों ये है इन्फिनिटी साउंड बार, मॉडल नंबर सोनिक B100। देखिए दोस्तों, साउंड बार की लंबाई क्या है, ये है लगभग 3 फीट के आसपास होगी दोस्तों ये इन्फिनिटी। तो दोस्तों इसमें देखेंगे यहाँ ऑक्स इनपुट है और ऑप्टिकल इनपुट भी है दोस्तों इसकी, और एक लाइन इन भी है दोस्तों यहाँ। और इसके देखिए कंट्रोल, देखिए ये पावर, ये इनपुट, ये वॉल्यूम प्लस माइनस, और ये है USB सॉकेट। ठीक है दोस्तों, तो इसको चला के दिखाता हूँ मैं आपको और टेस्ट कराता हूँ इसके अंदर क्या दिक्कत है। ठीक है दोस्तों, पावर में लगा दिया मैंने इसको, पावर इंडिकेटर आ गया। साइड से मैं इसको करता हूँ ऑन हो गया दोस्तों, लिखा आ गया USB। इनपुट चेक करा दूं पहले मैं आपको इसके अंदर क्या क्या इनपुट है। ब्लूटूथ, ऑडियो इन, ये है लाइन इन, ये ऑप्टिकल आ गया, OPT लिखा है ना, ऑप्टिकल हो गया ये। और ये फिर USB। तो मैं USB पेन ड्राइव आपको चला के दिखाता हूँ। ये पेन ड्राइव लगाता हूँ दोस्तों यहाँ। दोस्तों इसमें क्या है, मुझे सुनाई दे रहा है, इसमें स्पीकर में आवाज़ सही आ रही है और इस वाले स्पीकर में देखिए आवाज़ नहीं है, बहुत ही कम आवाज़ है। तो इसको खोलता हूँ और देखता हूँ, इसके अंदर क्या ख़राबी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको ध्यान से देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसके अंदर बने हुए हैं 1 2 3 4 और ये 6 पेज हैं। सबसे पहले मैं इनके पेज खोल लेता हूँ दोस्तों, देखते हैं। ये 6 पेज मैंने खोले दोस्तों। इसका तो खोलने का कुछ हिसाब किताब बन नहीं रहा है यहाँ से। तो मैं इसकी फ्रंट की जाली खोल के देखता हूँ और देखता हूँ इसके नीचे तो कोई पेज वगैरह नहीं है। ठीक है, एक साइड से इसकी जाली निकालने की कोशिश करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसकी जाली को मैं ऐसे प्रेस किया और जाली इसकी निकल रही है धीरे धीरे। थोड़ा सावधानी के साथ दोस्तों, पहले उस साइड से निकालिए, अब इस साइड से। इस प्रकार से दोस्तों इसकी जाली हम बड़ी प्यार से और बड़े ध्यान से निकालेंगे, क्योंकि इसमें लॉक टाइप बने हुए हैं ये देखिए। ये हमारी जाली अलग होगी दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों, इसमें एक साइड आवाज़ है, एक साइड कम है। ठीक है, तो मैं दोबारा USB प्ले करता हूँ अपनी। इसमें तो आ रही है दोस्तों आवाज़, इसमें नहीं आ रही है। स्पीकर तो फटा हुआ नहीं लग रहा, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है। इसका वॉल्यूम खोला, वॉल्यूम फुल करो उसका वॉल्यूम। हाँ, वॉल्यूम फुल कर रखा है, मुझे लग रहा है कॉल खराब है इसकी। अच्छा दोस्तों, इसको खोल के देख लेता हूँ मैं एक बार। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं इसकी रेजिस्टेंस नाप लेता हूँ, स्पीकर की कितनी आ रही है। इसकी कॉइल पे क्या इम्पीडेंस लिखी है, इम्पीडेंस चेक करेंगे इसकी। पहले इस पे लिखा है दोस्तों 6 ओम 10 वाट। सबसे पहले डिस्कनेक्ट करता हूँ इसको और नापता हूँ कि इम्पीडेंस क्या है। मल्टीमीटर लेता हूँ दोस्तों, मल्टीमीटर को रखेंगे 200 ओम की रेंज में और इसकी स्पीकर की इम्पीडेंस चेक करते हैं क्या है, कंटिन्यूटी कितनी आ रही है। दोस्तों लगभग 5 ओम बता रहा है। तो मैं इसका स्पीकर उस जगह लगा के चला के ट्राई करता हूँ, कुछ और दिक्कत तो नहीं है। इससे हमें चेक हो जाएगा ये स्पीकर का फॉल्ट है या सर्किट का फॉल्ट है दोस्तों। दूसरा स्पीकर भी खोल लेता हूँ।
अब देखिए दोस्तों, इसको मैंने हटा दिया। पेन ड्राइव लगाते हैं अपनी, ऑन हो गया। ये प्ले करते हैं स्पीकर, ठीक है। और इसको देखते हैं इसकी क्या साउंड है। दूसरी जगह दोनों को आपस में इंटरचेंज करके चेक कर लेते हैं। इसमें तो आई नहीं है आवाज़। सर्किट में फॉल्ट है। तो इसके दोस्तों एक साइड के सर्किट में फॉल्ट है। अब हम खोलते हैं इसका बोर्ड, क्योंकि अब आगे हमें बोर्ड चेक करना पड़ेगा, बोर्ड में कोई फॉल्ट तो नहीं है। सबसे पहले इन सारे पेचों को खोलेंगे दोस्तों। सारे पेचों को संभाल के रख देंगे और इस बोर्ड को करेंगे हम, खोलते हैं बाहर। खुल जा सिम सिम। पैकिंग बड़ी ज़बरदस्त होती है। तो एक पेच और लगा हुआ दोस्तों इसके अंदर, इसको भी खोलना पड़ेगा। देखिए ये पेच अलग ही है, अलग ही छुपा हुआ था अंदर। ऐसा लग रहा है दोस्तों एक पेच इसके नीचे भी छुपा हुआ है, ऐसा लग रहा है मुझे। तो ये स्टिकर भी मैं हटा रहा हूँ। देखिए ये देखिए दोस्तों, दो पेच इसके नीचे, इन दोनों पेचों को भी हमें खोलना पड़ेगा। देखिए उसके बाद यहाँ पे पेच देख रहे हैं ना आप। ये देखिए दोस्तों, ये है इसका बोर्ड और ये है इसकी सप्लाई। सबसे पहले पावर से डिस्कनेक्ट करेंगे आप इसको और देखेंगे बोर्ड को बाहर निकाल के। दोस्तों इसकी पावर कॉर्ड को डिस्कनेक्ट करके इस बोर्ड को हम बाहर निकाल लेंगे। दोनों स्पीकर की तारें जो है मैंने साइड से निकाल ली हैं, ये ऐसे ही डल जाएंगी उसके अंदर। ऐसे ही हम इनको निकाल लेते हैं। अब देखिए दोनों स्पीकर के कनेक्शन में कर रहा हूँ और इसको हम प्ले करके देखेंगे दोबारा। पावर केबल तो मैंने हटा लिया, मैं दूसरी पावर केबल लगाता हूँ इसके अंदर। इस बोर्ड को खोल लेते हैं दोस्तों, ताकि मैं आपको आसानी से और आराम से इन चीज़ों को दिखा सकूँ कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। बोर्ड आ गया अपना बाहर दोस्तों। इसका ध्यान रखेंगे किसी से टच ना हो जाए, बस ये तार। इसको टेप कर देता हूँ, टचिंग ना हो जाए ना किसी से। दोस्तों अब मैं आपको इसको टेस्ट कराता हूँ, इसके अंदर क्या फॉल्ट है ढूंढेंगे और इसको रिपेयर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं सेट को ऑन कर देता हूँ। पावर लगा दी, ठीक है दोस्तों। ये सेट में आ गया रेड इंडिकेटर और यहाँ से मैं साइड से इसको करता हूँ ऑन। ऑन हो गया दोस्तों, पेन ड्राइव चालू हो गई, देख रहे हैं आप। एक स्पीकर में आवाज़ आ रही है दोस्तों इसमें, ठीक है, और इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। देखिए बिल्कुल माइक के ऊपर लगाता हूँ मैं, माइक के ऊपर लगा देता हूँ इसको। देखिए हल्की हल्की आवाज़ आ रही होगी शायद आपको, सॉरी कैमरा हिल गया, ठीक है दोस्तों। ये और ये माइक के ऊपर लगाता हूँ तो ये देखिए, ठीक है, और इसमें आवाज़ नहीं है। तो दोस्तों अब क्या करेंगे, सबसे पहले मैं इसके अंदर वोल्टेज आपको नाप के दिखाता हूँ दोनों में। ये देखिए जैसे कि पहले ही मैंने आपको दिखाया था वैसे ही दिखा रहा हूँ। अब ध्यान से देखेंगे दोस्तों। इसको लगा देते हैं कॉमन पॉइंट, इसको बनाते हैं कॉमन है, ठीक है। ये जो इस वाले एरिया में ऑडियो सेक्शन के एम्पलीफायर में लगा रहा हूँ दोस्तों, ग्राउंड पे, या आप यहाँ पे भी लगा सकते हो। जैसे ये अर्थिंग है ना, इस पे लगाया, देखिए कितने वोल्ट आ रही है। 1.2 वोल्ट इधर, 1.2 वोल्ट इधर, 1.2 वोल्ट इधर, 1.2 वोल्ट, ठीक है दोस्तों। ये वोल्टेज यहाँ आ रही है, ये तो ठीक है, चल रहा है हमारा, ओके चल रहा है, ठीक है। इसको बंद करते हैं, ठीक है। ये दूसरा ये नहीं चल रहा, तो इसको टेस्ट करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, वोल्टेज जो है हमारी कॉइल से घूम के भी आ सकती है। अगर हमारे एक आगे सेक्शन कॉइलें वगैरह आगे ख़राब हो तो वहाँ से यहाँ से घूम के भी आ सकती है स्पीकर से। तो उसके लिए क्या करते हैं, सेट को करते हैं बंद, ठीक है। सेट हो गया ऑफ।
अब देखिए दोस्तों, बड़े ध्यान से देखने वाली बात है। पावर भी निकाल देता हूँ मैं थोड़ी देर के लिए, पावर भी निकाल दी मैंने। अब देखें दोस्तों, सबसे पहले इसकी कंटिन्यूटी ये हटा दिया स्पीकर, और ये भी हटा दिया मैंने। स्पीकर को नाप लेंगे, दोनों की इम्पीडेंस जैसे कि मैं नाप रहा हूँ, देखेंगे कितनी आ रही है। 200 ओम में रख के तार पे सीधा दोस्तों, तार पे नापनी है सीधा, कितनी आ रही है। हाथ ठंडे है ना, ठंड हो रही है दोस्तों, तो यहाँ लगाया और यहाँ लगाया, देखते हैं कितनी आई है। 5.43 लगभग आ रही है दोस्तों, 5.3, ठीक है। और ये दूसरे को भी नाप लेते हैं, कहीं हमारी तारें ख़राब हो सकती हैं, तारें भी तो ख़राब हो सकती हैं, तो इसलिए मैं आपको नाप के दिखा रहा हूँ। अब यहाँ से यहाँ, ठीक है दोस्तों, 5.2, मतलब हमारी तारें वगैरह ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अब ये जो है ना बोर्ड, इस बोर्ड को ध्यान से देखना दोस्तों। ये स्पीकर के पॉइंट हैं 2, और 2 स्पीकर के पॉइंट ये हैं। इन दोनों की एक एक पिन इस कॉइल के साथ कनेक्टेड है। एक पिन इस कॉइल के साथ है, एक पिन इस कॉइल के साथ है। इसी प्रकार से ये स्पीकर है ना, इसकी एक पिन इसके साथ कनेक्ट है, एक इसके साथ कनेक्ट है, ठीक है। अब धीरे धीरे इसकी कंटिन्यूटी चेक करते हैं। देखिए, ये कॉइल के 2 पॉइंट बने हुए पीछे, और ये कॉइल के 2 पॉइंट, दोनों कॉइलों के, दोनों कॉइलों की 2 पिन है, और दोनों कॉइलों की 2 पिन है। देखिए, मीटर को रखेंगे बीप रेंज में दोस्तों। अब देखिए, पहले स्पीकर की एक पिन पे लगाते हैं, ये स्पीकर की पिन है, इस पे लगाया एक पे, कंटिन्यूटी चेक करेंगे दोस्तों। इसके साथ आ गई, इसके साथ तो नहीं बोल रही, ठीक है नहीं बोल रही। अब इसके साथ बोलनी चाहिए दूसरी पिन, इसके साथ लगाते हैं, ये आ गई, ये इसके साथ बोल रही है दोस्तों। और इस साइड भी चेक कर लेंगे, ठीक है। इस साइड, यहाँ देखिए ये आ गई, और इस साइड भी आ गई। अब इसी प्रकार से दोस्तों इसको चेक करेंगे। एक साइड लगाया, हम लगाते हैं यहाँ, नहीं आ रही, यहाँ नहीं आ रही, तो इसके साथ लगाते हैं। देखिए आ गई, इसके साथ, मतलब ये वाला कनेक्शन इसके साथ है। अब इसको चेक करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, कुछ गड़बड़ है, अभी आ रही थी, अभी नहीं आ रही। देखिए यहाँ आ गई, तो दोस्तों इसमें कुछ गड़बड़ है, कभी आती है कभी नहीं आती। और कस्टमर भी यही बोल रहा है कि कभी आवाज़ ठीक भी आ जाती है, कभी बंद भी हो जाता है। और देखिए दोस्तों, ये देखिए कॉइल जो है ना, थोड़ी गड़बड़ लग रही है मुझे, हिल रही है दोस्तों कॉइल जो है। दोस्तों इसकी कॉइल को देखिए दोस्तों, इसके साथ कंटिन्यूटी नापेंगे, नहीं आ रही दोस्तों। देखिए अब आ गई, अभी नहीं आ रही थी, अब आ गई, और कंटिन्यूटी भी ज़्यादा बता रहा है। देखिए अब देखिए दोस्तों, रेजिस्टेंस वेरी कर रही है ना, इसका मतलब इस कॉइल के अंदर हमारी लूजिंग है कुछ। तो दोस्तों अब आप समझ चुके हैं, या तो कंटिन्यूटी बोलेगी या नहीं बोलेगी। अगर इस प्रकार देखिए, अब आने लगी है, कभी आती कभी नहीं आती दोस्तों। देखिए दोस्तों, अब नहीं आ रही है, बहुत हाई रेंज बता रही है, इसका मतलब इस कॉइल में लूजिंग है दोस्तों हमारे। पहले देख लेते कोई प्रिंट वगैरह तो नहीं चिटका हुआ। मैं थोड़ा जूम करता हूँ दोस्तों, आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये है वो कॉइल, ये कॉइल देखिए दोस्तों, हिल भी रही है ज़्यादा। ये देखिए, ये कॉइल कितना हिल रही है, इतना ये नहीं हिल रही है। ये देखिए, ये तो कुछ ज़्यादा हिल रही है, देखिए दोस्तों बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। ये देखिए, तो अब क्या करेंगे दोस्तों, इस कॉइल को हम बाहर निकालते हैं और देखते हैं क्या दिक्कत है, और देखेंगे कोई प्रिंट वगैरह ब्रेक ना हो। इस पर लगाएंगे सोल्डरिंग फ्लक्स, और आयरन से दोस्तों बड़े ही प्यार से खींचनी नहीं है दोस्तों कॉइल, किसी भी हालत में कॉइल नहीं खींचनी आपने, ठीक है। इसको सिर्फ हल्का हल्का हीट करेंगे, और इसको धीरे धीरे प्यार से कॉइल को अंदर की तरफ सरका देंगे इसको, ताकि हम कॉइल को आराम से निकाल सकें। देखिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों कॉइल टूट गई ना तो ठीक होना मुश्किल हो जाएगा ये। देखिए दोस्तों, कॉइल आ गई हमारी बाहर। अब मैं सबसे पहले
इस कॉयल को देख लेता हूँ, इसके अंदर कोई लूजिंग वगैरह तो नहीं है। देखिए दोस्तों, एक साइड ना पिन काली पड़ी हुई है कॉयल की, अगर ध्यान से दिखाई दे रही होगी आपको। देखिए एक बार दोस्तों इस कॉयल की कंटिन्यूटी में चेक कराया था आपको, बीप रेंज में लगा के मीटर को। देखिए ये मुझे लगता है दोस्तों ये कॉयल लूज़ होने की वजह से ही कभी आवाज़ की दिक्कत आ रही होगी, कभी आती होगी कभी नहीं आती होगी। देखिए अब कॉयल जो है ठीक बता रही है, बिल्कुल जीरो बता रही है। इसका मतलब दोस्तों हमारी कॉयल ठीक है। इसको करेंगे दोबारा से रीसोल्डर, इसकी पिनों पर सोल्डरिंग करते हैं। इसके पिनों को अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे दोस्तों। थोड़ा आप चाहो तो रेती वगैरह से घिस सकते हो इसको। दोस्तों मैं बहुत ही फाइन रेती ले आया हूँ ताकि मैं इसकी पिनों को साफ़ कर सकूँ अच्छी तरह। देखिए दोस्तों काला कालापन जम गया है इसके अंदर ना, उसकी वजह से इसके कनेक्शन हो सकता है ड्राई हो रहे हों, क्योंकि बेस ज़्यादा होती है इनमें, उससे वाइब्रेट कर करके ये अपनी जगह छोड़ देती है। ठीक है दोस्तों, इसको मैं फ्लक्स करता हूँ, फ्लक्स लगा दी और इसकी दोनों पिनों पर लगा देता हूँ सोल्डर। थोड़ा सा सोल्डर लगा लेता हूँ ताकि हमारी कॉयल अच्छी तरह फिट हो जाए। ठीक है दोस्तों, इस तरह सोल्डरिंग कर दी। अब दोस्तों उस साइड देख लेते, कोई प्रिंट वगैरह तो वीक नहीं हो गया, कहीं ब्रेक हो गया हो, लूज़ हो गया हो प्रिंट, तो इसको ज़रा बड़े ही ध्यान से देखेंगे दोस्तों। ये कॉयल का जो निशान बना हुआ है, इसकी कंटिन्यूटी चेक कर लेते हैं दोस्तों एक बार, यहाँ से प्रिंट तक। इस पिन से देखिए ये यहाँ से और यहाँ तक, ठीक है, आ गया, मतलब यहीं तक आना चाहिए ये। उसके बाद तो कॉयल से घूम के जाएगा। दूसरी वाली पिन दूसरी कॉयल पे है, दूसरी पिन यहाँ है और एक पिन यहाँ बोलेगी। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसको भी चेक कर लेंगे कहीं शॉर्टिंग तो नहीं बता रहा है। जैसे ये है ना, अभी ये पिन है, ये शॉर्ट तो नहीं है। कई बार क्या होता है कोई कैपेसिटर वगैरह ये शॉर्ट हो जाए ना, जैसे ये कैपेसिटर जो लगे शॉर्ट हो जाए तो यहाँ जीरो बताएगा एकदम। देखिए यहाँ बता रहा है भी, मतलब कुछ नहीं बोल रहा है, 1700-1800 बोल रहा था पहले, फिर धीरे धीरे बढ़ती चली गई क्योंकि कैपेसिटर चार्ज हो गया होगा। देखिए इधर भी देखिए, उलट के लगाते हैं, देखिए कुछ नहीं बोल रहा दोस्तों। तो इसलिए इसके ऊपर शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। स्पीकर लगेगा तो कंटिन्यूटी आएगी। दोस्तों हम क्या करेंगे, थोड़ा सोल्डर ज़्यादा भरेंगे इसके अंदर। कई बार क्या होता है कि ये प्रिंट जो है ना 2 लेयर में बना हुआ होता है आगे पीछे, तो कई बार क्या है प्रिंट इसके साथ जैसे सोल्डरिंग डिस्कनेक्ट हो जाती है, तो यहाँ से यहाँ कर लेंगे। अगर आपको लगे हाँ प्रिंट ब्रेक हो गया कई बार, तो आप पता लगा सकते हैं कौन सी कॉयल किस कॉयल से हमारा कनेक्शन आ रहा है। जैसे मान लीजिए इसके साथ आ रहा है, तो इससे यहाँ जंपर लगा सकते हैं, और इस वाली कॉयल का यहाँ से यहाँ जंपर लगा सकते हैं, तो भी आपका काम चल जाएगा। तो दोस्तों मैं सबसे पहले इस कॉयल को लगा देता हूँ। सबसे पहले मैं बैक साइड पे भी सोल्डरिंग कर देता हूँ दोस्तों इसके ना। ये देखिए यहाँ सोल्डर लिया, ताकि हमें कोई कन्फ्यूजन ना रहे। ठीक है दोस्तों, अब इस वाले प्रिंट को मैं रीसोल्डरिंग पंप से खाली भी कर लेता हूँ, क्योंकि कॉयल भी लगानी है ना दोस्तों हमें। इस प्रकार दोस्तों हमारी कॉयल लगने की जगह अच्छी तरह खाली हो जाएगी। यहाँ से देखिए अभी नहीं हुई है खाली, तो इस साइड से डिसोल्डर कर लेते हैं। यदि दोस्तों आपको लगे ना कि कॉयल खाली नहीं हो रही, तो आप डायरेक्ट कॉयल लगा के ना तो भी टाँका इसमें लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये छेद नहीं खुले, तो आप कॉयल लेंगे, सीधा कॉयल इसके ऊपर ऐसे सटाएंगे, हल्का सा सटाएंगे और पीछे से आयरन लगाएंगे, कॉयल छेद के अंदर घुसती चली जाएगी। अब देखिए दोस्तों इस पर सोल्डर लगा देता हूँ मैं। सोल्डर बहुत अच्छी तरह लगाना है दोस्तों। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसकी चारों कॉयलों को दोबारा रीसोल्डर कर दूँगा, और कॉयल को अच्छी तरह पीछे से पकड़ेंगे हाथ से, ताकि हमारी कॉयल ऐसे टाइट करके, ताकि हमारी कॉयल अंदर तक जाए उसके। और इसी प्रकार से इस कॉयल को लगाएंगे सोल्डरिंग। देखिए दोनों पे टाँके लगा दिए और हाथ से पकड़ लेंगे कॉयल को पीछे, और इसके साथ सट के आ जाए एकदम। इसी प्रकार ये जो 2 कॉयल है ना, ये वाली, इनको भी ऐसे ही करेंगे दोस्तों हम। फिर उसके बाद करेंगे इसके ऊपर गमिंग। आयरन ज़रा तेज़ होना चाहिए दोस्तों इसके लिए। आप थिनर लेंगे, जैसे मैंने थिनर ले लिया, थोड़ा सा ब्रश में डालेंगे और ऐसे साफ़ कर लेंगे दोस्तों। और दोस्तों इसको साफ़ करने के लिए और सफाई देने के लिए क्या करना है, आपने लेना है कपड़ा इस पर बिछाना है, और ऐसे देखिए सारी गंदगी जो है ना इस कपड़े में आ जाएगी।
ये देखिए दोस्तों, बोर्ड हमारा देखिए कैसे चमक गया एकदम, ठीक है ना, समझ गए दोस्तों। क्योंकि काम के साथ साथ मैं आपको ऐसी टेक्निकें बता रहा हूँ जो बहुत बढ़िया है। जो मैंने अभी कपड़े वाली टेक्निक करी ना, आप जैसे कई बोर्ड होते हैं काले हो जाते हैं बिल्कुल, आप उसको भी साफ़ करेंगे बिल्कुल नया हो जाएगा। किसी दिन मौका मिला तो वो भी करके दिखाऊंगा दोस्तों आपको। देखिए ये हो गया। अब क्या करना है दोस्तों, सेफ्टी टिप्स, एक और सेफ्टी टिप्स आपके लिए, देखते जाइए बस। आप लेंगे दोस्तों ऐसे एडहेसिव की ट्यूब लेंगे, रबड़ एडहेसिव, और इसके ऊपर डाल देंगे दोस्तों, ताकि हमारी ये कॉइलें आपस में वाइब्रेट करके दोबारा से अलग ना हो जाएं। ठीक है दोस्तों, ये हो गया। आधे पौने घंटे में ये सूख जाएंगी और हम इस सेट को करते हैं फिट, फिर इसको हम चला कर करेंगे ट्राई। तो दोस्तों सबसे पहले ये तारें हमने निकाली थी ना इसके अंदर से, वो लगाएंगे। वाइट वाली तार निकाली थी हमने यहाँ से, तो वाइट वाली यहाँ से डालेंगे। देखिए स्लीव है इसके अंदर, स्लीव के अंदर से एक साइड तो स्लीव है दोस्तों, दूसरी तरफ देखते हैं क्या है। देखिए स्लीव है, अंदर देखेंगे ना आपको दिखाई दे जाएगी। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको स्लीव दिखेगी। ये वाइट कलर की जो है स्लीव है, पाइप है एक तरह से, इसके अंदर डाल रहे हैं। और ये दूसरी साइड से देखिए यहाँ से तार आ रही है इसके अंदर, ये देखिए तार आ गई ना यहाँ। तो इस प्रकार से तार हम ले लेंगे और स्पीकरों पे इसको कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और ऐसे ही दूसरी साइड से तार डालेंगे दोस्तों। ऊपर की शॉर्टिंग कर देते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों पिनें आप भूल जाएं तो जो ब्लैक वाली वायर जो होती है ना, इसकी पतली पिन पे लगती है। हमेशा चौड़ी पिन जो होती है पॉजिटिव होती है और पतली पिन नेगेटिव होती है। तो पॉजिटिव कौन सी है इसमें, रेड, और ये नेगेटिव हो गई ब्लैक। ब्लैक हमेशा नेगेटिव मानी जाएगी दोस्तों, स्पीकर की कनेक्शनों में ना ब्लैक को नेगेटिव मानेंगे। और ऐसे देखिए इस वाले स्पीकर पे भी ब्लैक को हम नेगेटिव मानेंगे और वाइट को मानेंगे पॉजिटिव। ये हो गए पॉजिटिव नेगेटिव दोनों कनेक्शन। दोनों स्पीकर को यहाँ कर देंगे टाइट, रेड के साथ रेड, वाइट के साथ वाइट, जो लिखा है ना मार्किंग उसी हिसाब से। देखिए दोस्तों ये ब्लू के साथ ब्लू लगा दिया, वाइट के साथ वाइट, स्पीकर मैंने पहले लगा दिया और ये पावर का भी लगा दिया आपके लिए। और इसको मैं स्लाइड करके अंदर बैठाता हूँ, ध्यान से इसके अंदर फिट करना है। इसकी चैनल बनी हुई, चैनल के अंदर फंसेगा दोस्तों ये। जब तक चैनल में लगेगा नहीं ना तो ये अंदर जाएगा भी नहीं। अब इसकी फिटिंग इसके साथ लगाते हैं। ये हो गया, थोड़ा सा उठा रहेगा ये क्योंकि बाकी बोर्ड इसके अंदर आ जाएगा। अब इसके सारे पेज हम कस देते हैं। ये हो गई फिटिंग। अब करते हैं हम इसको टेस्ट। तो दोस्तों इस प्रकार हमारी साउंड बार फिट हो गई है। मैं आपको इसकी साउंड बढ़ा कर दिखाता हूँ। देखिए पेन ड्राइव मैंने इसमें लगाई हुई है, मैं वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ। देखिए जैसा कि दोस्तों आपने देख लिया कि हमारी साउंड बार ओके हो चुकी है। अब इसकी जाली को लगाने का मैं तरीका बता देता हूँ। ये दोस्तों इसको लगाएंगे इस प्रकार लगा के दोस्तों, ऐसे ऊपर से फिट करेंगे। ऊपर वाली साइड से लगा के दबाया इसको देखिए हाथ की सहायता से ऐसे दबाते हुए आ रहे हैं ऊपर से। देखिए ऐसे दबा दिया, ऊपर की साइड से फिट हो गया। अब ये नीचे की साइड से दोस्तों इसी तरीके से इसको प्रेस करेंगे हल्का सा, और देखिए ऐसे दबा के ऊपर से इस पत्ती को अंदर की तरफ रखेंगे। फॉर्म लगी हुई है दोस्तों इसके ऊपर सपोर्ट के लिए। ऐसे ही यहाँ से पहले सबको थोड़ा थोड़ा अंदर करेंगे, फिर उसके बाद अंदर करेंगे इसको। और ये इस प्रकार से देखिए दोस्तों ये बैठ गया बिल्कुल सही।
मैं आपको ऑडियो सुना देता हूँ दोबारा। तो दोस्तों इस प्रकार ये हमने इन्फिनिटी की साउंड बार ठीक कर ली है। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने आपको बताई। अगर आपको लगा हो कि मैंने कुछ काम की चीज़ बताई है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, और कोई आपका दोस्त है तो उसको भी ये वीडियो भेजिए, ताकि वो भी इस तरह की चीज़ें, छोटी छोटी आइटम होती हैं लेकिन दोस्तों काम बहुत आती हैं ऐसी चीज़ें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।